الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين ذهب الله عنهم وتحرهم تطهيرا اللهم صل على محمد. گفتگو بڑی طولانی نہیں ہوگی, 30 منٹ فضائل اور اس کے بعد مسائل, جو وقت بھی لگ جائے. اس سے زیادہ کا نہ موقع ہے, نہ محل ہے, نہ حالات ہیں. پروردگار کا شکر ہے کہ ان حالات میں بھی ہمارے ملک میں آزاداری جس شان سے منائی گئی ہے, یہ پروردگار کا ایک خصوصی کرم ہے. کم سے کم اپنے لوگوں کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ انعقاد آزاداری خود پروردگار کا ایک خصوصی معجزہ ہے. ہندوستان میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں, مختلف طرح کے لوگ رہتے ہیں. بہرحال جو بھی ہو, ہمیں اس سے کوئی بحث نہیں ہے, مگر پروردگار عالم نے ہمیں اتنا موقع فراہم کیا کہ ہم محرم سے محروم نہیں رہے. جلوس سے محروم ہونا اور ہے, اور محرم سے محروم ہونا اور. دونوں لفظ آپ کی کہ ان حالات میں بھی ہماری قوم محرم سے محروم نہیں ہوئی ہے, جلوسوں سے چاہے محروم ہو گئی ہو. اور کم سے کم اس ایک بار کے واقعے نے یہ بھی دنیا کو بتا دیا کہ امام حسین دلوں میں رہتے ہیں, حسینیت کا قبضہ دلوں پر ہوتا ہے. اب یہ ظاہر کہ ہماری رسم عزا ہے, جو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہی ایک بہترین تبلیغ کا مرکز ہے جسے مجلس حسین کہا جاتا ہے, جہاں ہم دین و شریعت کی باتیں اپنے سننے والوں کے حوالے کرتے ہیں. اور محرم کا ایک طریقہ جو ہمارے ہاں رائج ہے, ہمیں نہیں معلوم یہ کب کتنے پہلے سے رائج ہے, مگر ایک زمانے سے ہمارے بزرگ بھی یہی دیکھتے چلے آئے, ہم بھی یہی دیکھتے چلے آ رہے ہیں, ہمارے بچے بھی یہی کریں گے, کہ 9 دن عزا خانوں میں مجلس ہوتی ہے, عاشور کے دن جلوس نکلتا ہے. دیکھیے درمیان میں اور بھی چھوٹے موٹے جلوس ہیں, مگر اصل مرحلہ یہی ہے کہ عاشور کے دن جلوس نکلتا ہے. 9 دن عزا خانوں میں مجلس ہوتی ہے. یہ غور کریں آپ کہ 9 دن عزا خانوں میں مجلس کیوں ہوتی ہے, اور عاشور کو عزا خانہ ویران ہو جاتا ہے, روڈ کیوں آباد ہوتا ہے. شاید اس کے پیچھے راز یہ ہے کہ 9 دن امام حسین اپنے گھر میں ہمیں بلا کے بتانا پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم یہ بتاؤ کہ تم کیسے ہو. میں بہت توجہ چاہتا ہوں, امام حسین 9 دن اپنے گھر میں ہمیں بلاتے ہیں اور ہم سے دریافت کرتے ہیں کہ تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کردار کیسا ہے, تمہارا اخلاق کیسا ہے, تمہاری سیرت کیسی ہے, تمہارا دین کیسا ہے, تمہارا مذہب کیسا ہے. تم 9 دن ہمیں بتاؤ, اور جب 10واں دن آئے تو تم روڈ پر چلے جاؤ اور دنیا کو یہ بتاؤ کہ حسین کیسا ہے, تاکہ دونوں زاویے سے حق کے مجلس ادا ہو جائے. بلند ترین صلوات چیخنا چلانا مقصد نہیں ہے, بڑی متانت کے ساتھ اپنے ان بزرگوں سے اپنی فکر کی صلاح چاہتے ہوئے تھوڑا سا پیغام اپنی قوم کے جوانوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں.
सिर्फ तर्जमा ही मजलिस है, अलग से कोई गुफ्तगू करने की कोई खास जरूरत नहीं है। कि इरशाद परवरदिगार है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ऐ वो लोग जो ईमान लाए उनसे कहा जा रहा है कि इत्तकुल्लाह, तुम तक्वाए इलाही अख्तियार करो। देखिए आयत को दो तरीके से कुरान मजीद ने यहाँ पेश किया है, मैंने जो आमतौर से आयत राइज है वो आपके हवाले किया है। एक फिक्रा इसके साथ और भी मिलता है, एक और बुलंद तरीन सलवात पढ़ने को आप लोग थोड़ा थोड़ा आगे आ जाए, थोड़ा सा जगह भी इधर दे, बाद में आने वाले को जगह मिल जाए। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह काफी लोग जमा हो गए, थोड़ा थोड़ा और आगे आ जाए, आगे आ जाए। मजीद ने हमारे हवाले की है, एक बराबर आप सुना करते जिसे मैंने अपने बयान का सरनामा बनाया, दूसरा मरहला जरा सा कम पढ़ा जाता है, उसे रुकना तो नहीं है मगर सिर्फ एक लफ्ज अपने बच्चों की इस्लाह के लिए और अपनी इस्लाह के लिए अपने मजमे के हवाले कर दूं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह, ऐ साहिबाने ईमान तक्वाए इलाही अख्तियार करो। वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, और इस बात पे नजर रखो कि तुमने कल के लिए वहां क्या भेजा। ये कुरान मजीद का एक उमूमी ऐलान सबके लिए कि हर आदमी का फरीजा है कि वो इस पे भी नजर रखे कि वहां के लिए उसने क्या भेजा है। लेकिन ये सब जानते हैं ये दुनिया आखिरत की खेती है, लिहाजा यहां रह के वहां के लिए भेजना है, यहां उसका कोई फायदा मिलने वाला नहीं है, उसका फायदा वहां मिलने वाला है। लिहाजा कुरान कहता है वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, और इस पर भरपूर नजर रखो, यानी खाली नजर नहीं भरपूर नजर रखो कि तुमने वहां के लिए क्या भेजा। फिर कुरान कहता है वत्तकुल्ला, और फिर अल्लाह से डरो, यानी पहले भी डरो बाद में भी डरो। बहुत तवज्जो, मैंने कहा कि अगर आयत मुकम्मल हो गई तो मुझे अलग से मजलिस नहीं पढ़नी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह, ईमान वालो तक्वा इलाही अख्तियार करो। वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, और इस पर नजर रखो भरपूर तरीके से कि तुमने वहां के लिए क्या भेजा है। वत्तकुल्लाह, और फिर अल्लाह से डरो। मैं यही बात अपने बच्चों तक पहुंचाना चाहता हूँ कि कुरान ने पहले भी डरने की बात की और बाद में भी डरने की बात की। शायद इसके पीछे राज यह है कि भेजने से पहले डरो कि जायज भेज रहे हो कि नाजायज भेज रहे हो। है ना, भेजने से पहले डरो कि तुम ऐसी बारगाह में भेज रहे हो जिसके एक बंदे की खासियत यह है कि उसकी हाथों में आने वाली तलवार भी 70 नस्लों का जायजा लेके चलती है। तो जब दुनिया अली का मुकाबला नहीं कर सकती तो खुदाए अली का मुकाबला कहां से कर लेगी। सलवात पढ़ दो मोहम्मद। निचोड़ ही फिक्रा है कि भेजने से पहले डरो कि क्या भेज रहे हो। जाहिर है कि नकली नोट मुआशरे में चलाई जा सकती है, अल्लाह की बारगाह में नकली माल नहीं चल सकता। दुनिया में कौन इतना चालाक बंदा पैदा हो गया जो खुदा को धोखा दे दे। बंदा बंदे को धोखा दे सकता मगर कोई इतना होशियार अभी इतना नहीं पैदा हुआ कि जो खुदा को धोखा दे। लिहाजा भेजने से पहले डरो कि तुम क्या भेज रहे हो। मैंने एक लफ्ज में बात आपके हवाले की कि जायज भेज रहे हो कि नाजायज भेज रहे हो, हलाल भेज रहे हो कि हराम भेज रहे हो। देखिए हराम भेजने का सबसे बड़ा नुकसान यही है, तवज्जो ध्यान, कि ये माल जो हमने वहां भेजा है हराम तरीके से, यहाँ मशक्कत करके कमाया हराम तरीके से, और वो माल वहां जाके हमारे लिए वबा बन गया, तो दोनों जाविये से हम नुकसान में रहे। लिहाजा भेजने से पहले डरो कि क्या भेज रहे हो। मेरी लफ्ज़े जाया ना होने पाए, मैं पूरे मफ़हूम को समेटना चाहता हूँ। भेजने से पहले डरो कि तुमने क्या भेजा है, जो माल भेजा है वहां चलने वाला है या नहीं है। ऐसा तो नहीं कि गीबत का माल भेजा हो, ऐसा तो नहीं कि रियाकारी का माल भेजा हो, ऐसा तो नहीं कि मक्कारी का माल भेजा हो। ये माल दुनिया की मार्केट में चलता है, देखो और फरमाए, ये माल दुनिया की मार्केट में चल सकता है मगर वहां की मार्केट में नहीं चल सकता। आज दुनिया एक कोरोना से परेशान है
बहुत सी किस्में हमारे यहाँ पाई जाती है। गीबत का कोरोना अलग है, रियाकारी का कोरोना अलग है, मक्कारी का कोरोना अलग है। इस तीन कोरोना से आदमी बचा ले तो वहां की खेती आबाद हो जाएगी। सलवात पढ़ते एक तरफ की लस पहुंच गई तो दूसरी तरफ की लस आपके हवाले करके बात को समेट दूंगा। भेजने से पहले डरो कि क्या भेज रहे हो। तबर्रुके हुसैन भेज रहे हो तो ये देखो कि ये कहां से पैसा लाए। ये मफहूम है मुहर्रम का जो मेरे मजबे तक पहुंचना चाहिए। जो माल भी नामे हुसैन पे लगाया जा रहा है ये देखा जाए कि आया कहां से है। लेकिन ऐसे माहौल में ये माल जा रहा है जहां तत्हीरा की सनद लगी हो, नाजायज वहां पा लिया तो हमारे जैसे जाकिरीन अपना जमीर बेच सकते हैं कि 50,000 दे के मेजबान जिसके खिलाफ चाहे बुलवा ले मेंबर से, नतीजा बाद में चाहे कुछ निकल आए, इससे कोई बहस नहीं है। मगर आले मोहम्मद की बारगाह में गलत माल चल ही नहीं सकता। जो माल भी आप भेज रहे हैं, मजलिस के नाम पर भेज रहे हैं, मातम के नाम पर भेज रहे हैं, बड़ी मंजिल है ये। पूरे अशरे का निचोड़ मैं आपके हवाले करना चाहता हूँ। मेरे नौजवान मातम करते हैं तो मातम करने से पहले ये देखना है कि ये माल शहजादे की बारगाह में जा रहा है तो मातम बाद में करना, पहले ये देखना कि शहजादी कैसा मातम पसंद कर रही है। ऐसा तो नहीं कि मुआशरे को दिखाने के लिए मातम हो रहा है, ऐसा तो नहीं कि समाज को दिखाने के लिए नवा हो रहा, ऐसा तो नहीं कि खाली मजलिस इसलिए की जा रही है कि लोग ये समझ ले कि साहब हम मजलिसी हैं, हम मजलिस करते हैं। मुझे अचानक अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी का एक वाकया याद आ गया। एक बुलंदतरीन सलवात पढ़ दे, दुनिया का हमारी तरफ तो उसे चीट और पट कहते हैं, मुझे इधर नहीं मालूम। वो हर जाविये से अपना ही मामला बेहतर समझता है। चचा एक साहब क्या मजलिस हो रही थी, माशाल्लाह मुहर्रम का सीजन था। अच्छा, इस साल मजलिसों को जो उरूज मिला है किसी साल नहीं मिला। मजमे को पहले ही मालूम हो गया था कि बाहर नहीं रह सकते, मजबूरन से ही अजा खाने में आना, वरना आधे से ज्यादा मजमा तो बाहर माशाल्लाह बैठ के मोबाइल खेलता था। किसी मजबूरी के तहत पे उन्हें अंदर आना पड़ा और इस साल मजलिसों में हर जगह मजमा ज्यादा से ज्यादा हुआ। और ये बात हर जगह के लोगों ने नकल किया कि मजमा अंदर बहुत ज्यादा रहता था, रहना भी चाहिए। अच्छा, बाहर वाले को इतना तो ख्याल आना चाहिए कि दुनिया की दूसरी कौम ये बात पहचाने या ना पहचाने, मगर ये कौम तो पहचाने कि जो रेता के अंदर आ गए वो तकहीरा के हिसार में है, जो रेता के बाहर रह गए वो रसूल के घर वाले तो हैं, तकहीरा के हिसार में नहीं। क्या मजलिस होती थी, बड़ा मजमा जमा होता था। दूसरे साहब ने उनसे कहा आपके नफ्सियात पहचाने, साहब माशाल्लाह आपका बड़ा अच्छा मजमा होता है, बड़ी अच्छी मजलिस हो रही है। तो उन्होंने कहा जो लोग खुलूस से करते उनके ऐसे ही मजमा होता है। अच्छा, वो किसी तारीख में उसी वक्त कहीं और भी मजलिस थी और जो दूसरी मजलिस थी वो जो मेजबान थे उनके यहां पूरे मुहर्रम में एक मजलिस होती। अब जितना मजमा था उसने सोचा कि साहब यहां तो अशरा हो रहा और वहां एक मजलिस है, वक्त दोनों का एक था, लिहाजा एक मजलिस उनके यहां कर ली जाए। बकिया तो इनके यहां कर ही चुकी है और आगे भी जो दो चार बची वो करेंगे। तो अब उस दिन मजमा उधर ज्यादा चला गया तो इधर मजमा बहुत कम हो गया। तो उन्हीं साहब ने साहिब खाना से कहा, कहने की आज आपके यहाँ बहुत कम मजमा हुआ। कहने की जो लोग खुलूस से मजलिस करते हैं वो मजमे पे नजर नहीं रखते कि ज्यादा हुआ या कम। मैंने ये फिक्र क्यों आपको सुनाया, अगर ये फिक्र दुनिया के आम इंसानों के अंदर पाई जाए तो न कोई मातम होगा, न कोई नौहा होगा, न कोई मरसिया होगा। अगर ये फिक्र अजादारों के अंदर पाई जाए
तो कितने मातम इस पर होने चाहिए, कितना मरसिया इस पर होना चाहिए, इसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। तो कुरान कहता माल भेजने से पहले डरो, भेजते वक्त ये देखो कि इसमें किसी का हक तो नहीं छिपा। अभी एक लफ्ज में पूरा समंदर समोया हुआ है, समाज का हक, मुआशरे का हक, किसी का हक तो नहीं छिपा हुआ है। अगर किसी का हक छिपा है तो कोई कितना भी लगा दे मौला उसे पसंद नहीं करेंगे। मौला की बारगाह का महला बिल्कुल अलग है। तो मौला कुरान कहता माल भेजने से पहले डरो। और अब इस बात की पूरी गुफ्तगू का आखिरी मंजर आपके हवाले कर दो, और भेजने के बाद भी डरते रहो। मैंने कहा भेजने के बाद क्यों डरू, अब तो मैंने भेज दिया। कहा भेजने के बाद इसलिए डरो कि भेजने के बाद किसी चौराहे पे खड़े होकर तस्करा न करना कि हमने ये कार्य खैर कर दिया है, वरना भेजा हुआ माल बर्बाद हो जाएगा। सलवात पढ़ते रहो। शैतान अगर कार्य खैर से लोगों को रोक नहीं पाता तो एक नई तहरीक पैदा कर देता है। अरे सामान हम मस्जिद में दो पंखा लगवा के आए हैं, इमामबाड़े में ये चीज देकर आए हैं, ये कार्य खैर करके आए हैं। आपने अगर कार्य खैर किया है तो आपका काम है कार्य खैर को छिपाना। जिसे ओपन करना है वो आपसे ज्यादा साहिब कुदरत है। बंदा अपने एतबार से फैलाएगा तो बात न फैलेगी, मगर अगर खुदा उसे नशर करना चाहे, एक सलवात पढ़ो, लेकिन हमारी सबसे बड़ी कमी यही है। हम समझते हैं अगर हम लोगों को ना बताएंगे कि हमने इमामबाड़े में ये कर दिया और मस्जिद में ये कर दिया तो कोई जानेगा नहीं। ये ईमान की कमजोरी है, तवज्जो दे आप। वरना अगर ईमान इस बात पर होता कि खुदा अगर हमारे इस कार्य खैर को नशर करेगा तो हम दो चार लोगों को बताएंगे, और खुदा अगर नशर करना चाहे, तवज्जो दे आप, अगर खुदा नशर करना चाहे तो 1400 बरस पहले हालत ज़कात में अली ने अंगूठी दी। कल का ज़ाकिर भी पढ़ रहा था, आज का ज़ाकिर भी पढ़ रहा था। बुलंद तरीन सलवात शुरुआत से माजरत चाहता हूँ, तबीयत मेरी कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि मेरी से मेरी चल नहीं है। ये बहरहाल अहले कामती की ख्वाहिश थी कि आप नागपुर में एक मजलिस पढ़ दें। सो सिर्फ आपकी मोहब्बत, मौला की मोहब्बत, जिक्र हुसैन की मोहब्बत में आपके सामने हाजिर हो गया हूँ। वरना दुनिया का दस्तूर ये है कि अजनबी आदमी को देख के घबराता है, ये फर्शे अज़ा है, ये फर्शे अज़ा है, यही वो जगह है जहाँ कोई कितना भी अजनबी हो इसलिए नहीं घबराता कि यहाँ सिर्फ एक मेयार है अपने और पराए का। अगर इस दर पे आ गया तो अपना है, और अगर इस दर से अलग हो गया तो रिश्तेदार भी है तो पराया है, अपना नहीं। एक मेयार कि अगर दर अहले बैत पर आ गया तो अपना। तवज्जो दे आप। तीन लफ्ज अपने बच्चों के हवाले करना चाहता हूँ, और यही हासिल मजलिस है कि या अय्युहल लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह। देखिए आज के दौर का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि हसन भाई जानते हैं कि कैसर अब्बास साहब से ज्यादा कोई बेईमान नहीं है। ये नमाज में बेईमानी करते हैं, ये मजलिस में बेईमानी करते हैं, ये मसाइब में बेईमानी करते हैं, मगर ये हमको बेईमान कह नहीं सकते। मैं जरा से इस लफ्ज की वजाहत करना चाहता हूं। आज के दौर का सबसे बड़ा आलमिया यह है कि जो जितना बड़ा बेईमान है मुआशरे में उतना ही बड़ा मोमिन बनकर टहल रहा है। वो जानता है कि अगर मुआशरे में इज्जत हासिल करना है तो ईमान का वसीला बनाना पड़ेगा।
بے ایمانی سے ذلت تو مل سکتی ہے, عزت نہیں مل سکتی. لہذا بڑی مظلوم لفظ ہے جسے مومن کہا جاتا ہے. یہ قرآن کے نازل ہونے کے بعد آج کئی سفر ہو گئی جناب, 16 سفر, 1442 ہجری کے بیچ میں یہ لفظ ظاہر کہ 16,000 بار ذبح کی گئی ہے. ہر آدمی نے اس پہ اپنی خواہش کا خنجر چلایا. بہت توجہ. بہرحال بات کو آخری منظر پہ لے آؤں, جیسے کہ وعدے خلافی کے بھی امکان ایسے بھی پائے جاتے ہیں, اور ذاکری کی دنیا میں جتنی بے وفائی اور اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں دوسرے کسی مرحلے میں نہیں ہوتی. لہذا بات کی تکمیل چاہتا ہوں جلدی جلدی کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صاحب نے سرکار سے یہ بات پوچھی کہ حضور مومن کسے کہا جاتا ہے؟ یا یہ الذین آمنو, جب یہ آیت نازل ہوئی تو ایک صاحب نے سرکار سے, جب حضور نے آیت کی تلاوت کر دی مدینے میں, تو یہ بات پوچھی کہ سرکار آپ بتائیں کہ مومن کسے کہا جاتا ہے؟ تو سرکار نے ایک حدیث ارشاد فرمائی کہ جب تک 3 صفتیں کسی آدمی کے اندر نہ جمع ہو جائیں اسے مومن نہیں کہا جائے گا. مجھ سے صاحب نے پوچھا مولانا آپ پہلی صفت بتائیے. میں نے کہا موبائل کھیلنا, مسجدوں سے غائب رہنا, مجلسوں میں تبرک کے وقت آنا, یہ 3 صفت. ایک بلند ترین صلوات پڑھ دے محمد, میری بات تو حجت بنے گی نہیں. حضور کا صحابی حضور سے پوچھ رہا ہے کہ سرکار آپ بتائیں مومن کسے کہا جاتا ہے؟ حضور نے کہا 3 خوبیاں, 3 اچھائیاں جب کسی ایک آدمی کے اندر پیدا ہوگی تب جا کے وہ مومن کہلائے گا. تو جس نے سوال کیا تھا وہ قیصر عباس سے بھی زیادہ چالاک تھا, سمجھ گیا کہ پھنس گئے. تو اس نے پوری گفتگو موڑ دی, کہ لگے سرکار آپ کو دیکھنے کے بعد کیا ہم مومن نہیں ہو پائے؟ دیکھیے اگر اہل ناگپور مجھ سے کہتے ہیں قبلہ آپ کو دیکھ کے دین یاد آتا ہے, ایمان یاد آتا ہے, خدا یاد آتا ہے, تو میں لکھ کے دے دوں گا کہ آپ سے بڑا کوئی مومن. جب بے ایمان کو دیکھ کر ایمان یاد آ رہا ہے تو واقعی کسی مومن کو دیکھیں گے تو کیا حالت ہوگی؟ تو میں لکھ کے دے دوں گا. اس نے بالکل کیا طریقہ نکالا, کہنے لگا سرکار نہیں, سرکار کو اپنی ذاکری سے خوش کرنا چاہتا تھا, اسے نہیں معلوم کہ یہ ذاکری سے نہیں حقیقت سے خوش ہوتے ہیں. توجہ دیا, آل محمد حقیقت سے خوش ہوتے ہیں, یہاں ذاکری سے خوش ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس لیے کہ جس کی تعریف خود خدا کر رہا ہو, قرآن کر رہا ہو, زمین و آسمان کر رہا ہو, چاند ستارے کر رہے ہوں, پوری کائنات کر رہی ہو, اس کی تعریف ہم کر بھی دے تو کیا حق ادا ہو سکتا ہے؟ اور فرمائیے. لہذا اس نے کہا سرکار آپ کو دیکھنے کے بعد کیا ہم مومن نہیں ہو پائے؟ حضور مسکرائے, کہنے لگے تم ایمان کو اتنا سستا سمجھتے ہو کہ ہمیں دیکھا اور مومن ہو گئے. اگر ہمارا ہی دیکھنا ایمان بن جاتا تو ہمیں تو کافر بھی دیکھتے ہیں, عیسائی بھی دیکھتے ہیں, یہودی بھی دیکھتے ہیں. بڑا بافہیم مجمع میرے سامنے بیٹھا ہے, میں بات کو ہر زاویے سے پڑھنے کا عادی ہوں, اس لیے کہ ذاکر اپنی فطرت سے باز نہیں آ سکتا. نبی نے سارا مسئلہ حل کر دیا کہ پہلو میں آ کے بیٹھنا ایمان نہیں ہے. کوئی بھی ہو جب تک کمال ایمان نہ پیدا ہو جائے, صفات ایمان نہ پیدا ہو جائے. بیچارے نے پوچھا مجبوراً سرکار بتائیں وہ 3 صفتیں کیا ہیں, صرف لفظ سن لیجیے اور مسائل پر آ جاؤ. میرے پاس 2.5 منٹ 3 منٹ بچے ہوئے ہیں, اس میں اپنی گفتگو کو مکمل کر لوں گا فضائل کے نام پر. کہا 3 صفتیں ہیں, کہا کہ وہ خوبیاں اور صفت کیا ہے؟ کہا ایک صفت ہے خدا کی, جب وہ بندے کے اندر آئے گی تو بندہ مومن کہلائے گا. کہا وہ صفت کیا ہے, وہ خوبی کیا ہے؟ یہ لفظ میرے بچے پہچانیں گے, میں اپنے بزرگوں سے معذرت چاہتا ہوں کہ وہ صفت اور خوبی کیا ہے جو اللہ کی بندے کے اندر آ جائے تو بندہ مومن کہلائے گا.
का अल्लाह अपने बंदों के आयत को छिपाता है, जब तक ये कमाल बंदे के अंदर पैदा न होगा शेरवानी और टोपी से कोई मोमिन नहीं होगा। तो बच्चों दिया देखिए, मुझे ईमान वाले मिल गए लिहाजा मैं ईमान की गुफ्तगू कर रहा हूँ, बेईमान के मजमे में ईमान की गुफ्तगू करने का कौन सा फायदा है। और फरमाया अल्लाह की एक सिफत है कि अल्लाह अपने बंदों की आयत को छिपाता है, जब ये कमाल बंदे के अंदर पैदा होगा तो बंदा मोमिन कहलाएगा। का ठीक है, एक सिफत खुदा की हो गई। दूसरी सिफत का हम अंबियाए कराम की है, पैगंबरों की है। कहा वो क्या? का हुस्न अखलाक का पैदा होना, जरूरत अलग है और अखलाक अलग। एक दिन मेरी कोई दावत करता है तो दावत के बाद दो दिन में खुद उसे सलाम करने की कोशिश करता हूं ताकि आइंदा साल भी याद रखे कि खाना खिलाया था। एक सलवात पढ़ दे मुआशरे में, जब तक गरज वाबस्ता रहती है सब सलाम करते हैं। ईमान उस वक्त तोला जाता है जब गरज निकल जाए, तब समझ में आता है कौन कितना बड़ा मोमिन। आखिरी लफ्ज दुआओं के साथ सुन लीजिए, इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला तो कोई तफसीली गुफ्तगू आपके हवाले कर दी जाएगी। का एक सिफत नबी अंबिया रसूल पैगंबर कह लीजिए, वो क्या? का हुस्न अखलाक का पैदा होना। का तीसरी सिफत का वो अइमाए किराम, यानी एक ईमान की तकमील के लिए खुदा के दर पे भी जाना है, नबी के दर पे भी जाना है, अइमा के दर पे भी आना है। अब समझ में आया, कलमा मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक इस दर पर जमाना ना आ जाए। और तवज्जो, मैंने गुफ्तगू को समेट दिया। का एक सिफत अइमा इकराम की, और वही मुझे मसाइब तक ले जाएगी। यानी एक सिफत मौला अली की आ जाए, इमाम हसन की आ जाए, इमाम हुसैन की आ जाए। का वो क्या? का बलाओं पे से सब्र करने का मलिका पैदा हो जाए। सलवात पढ़ दे मोहम्मद। बलाओं पे सब्र करने का मलिका पैदा हो जाए, मुसीबतों को देखने के बाद फरियाद न शुरू कर दे, चौराहे चौराहे खड़े होकर बयान न शुरू कर दे कि साहब ये परेशानी पैदा हो गई, ये मुसीबत पैदा हो गई। क्यों? मुसीबत आजमाइश है अल्लाह की तरफ से, लिहाजा मुसीबतों से करीब होना ये खुद परवरदिगार से करीब होने की अलामत बताई गई है। लिहाजा अगर कोई परेशान हो रहा है तो अल्लाह से कहे, अइम्मा के सदके में कहे, नबी का वास्ता दे के कहे, लेकिन जिसने डाली है वही काटना जानता है। तवज्जो दिया। तो तीन सिफतें, एक लफ्ज पूरे 32 या 33 मिनट के बाद अपने मिजाज की आपके हवाले कर दूं। यहां तक तो मैं अपना फरीजा पूरा कर रहा था, अपनी जिम्मेदारी पूरा कर रहा था, अब यहां से एक लफ्ज अपने मिजाज की आपके हवाले कर दूं कि ये तो अल्लाह का करम कि अल्लाह की एक सिफत हमें मोमिन बना रही है। उसके बाद भी हम कितने बड़े मोमिन हैं, ये जितने लोग यहाँ बैठे हैं घर जाके रात का खाना खा के जब बिस्तर पर लेटिएगा तो सोचिएगा कि कितनी सिफत अल्लाह की हमारे अंदर वो पाई जाती है। आप यकीन करें, सुबह से शाम तक गीबत का कितना कारखाना हम बनाते हैं। अल्लाह कह रहा कि जब तक ये सिफत बंदे के अंदर नहीं आएगी बंदा मोमिन नहीं होगा। जब आयत छिपाना जान जाए तब ईमान का पहला जीना। खुदा का शुक्र है कि पैगंबर की एक सिफत मांगी गई, दो चार सिफतें मांगी जाती तो आप यकीन करें कोई दायरे ईमान में आता ही ना। अइम्मा की एक सिफत मांगी गई, अगर दो चार सिफतों का मुतालिबा हो जाता तो शायद कोई दायरे ईमान में आता ही ना। अल्लाह की एक सिफत मांगी गई कि बंदे की आयत को छिपाना, ये बंदा जान ले तो उसके अंदर ईमान की पहली मंजिल पैदा हो जा रही है। आप लफ्जों को रायगा में जाने दे तो मजलिस को नया रूप दे दूं। अगर खुदा की एक सिफत बंदे के अंदर पैदा होती है तो बंदा मोमिन कहलाता है, और सारे सिफात जमा हो जाए तो अमीरुल मोमिनीन कहलाता है। ताकि दुनिया पहचान ले मोमिन होना और है अमीरुल मोमिनीन होना।
तीन सिफतें हैं जो इंसान को मोमिन बना रही है। हमारा फरीजा है कि हम देखें कि ये तीनों सिफतें हमारे अंदर पाई जाती हैं या नहीं पाई जाती। अगर पाई जाती हैं तो मुआशरा हमें मोमिन माने ना माने, मगर ये तय है कि हमारा ईमान अबू तालिब जैसा माना जाए। मैंने बहुत मोहतात होकर लफ्ज आपके हवाले की, जमाना किसी को मोमिन माने ना माने, जमाना क्या दे सकता है, जमाने की क्या औकात है। आप ये देखें कि वो सिफतें आपके अंदर पाई जाती हैं, हमारे अंदर पाई जाती हैं कि नहीं। तीन सिफतें, अव्वलन बंदों के ऐब को छिपाना जान जाए, हुस्न अखलाक पैदा कर ले, बलाओं पे सब्र करने का मलका पैदा हो जाए। क्या ये मंजर करबला से अलग हट के समझा जाएगा कि मुसीबतें जैसे जैसे बढ़ती गई हैं फातिमा के गरीब लाल पर, वैसे वैसे सजदे शुक्र में इजाफा होता गया, सजदे शुक्र में ज्यादती होती चली गई। हुसैन ने औनो मोहम्मद का जनाजा उठाया तब भी सजदे शुक्र किया। हुसैन भतीजे के लाशों के टुकड़े करबला के मक्तल से चुन कर दरे खैमा तक लाए तब भी सजदे शुक्र किया। हुसैन ने अली असगर की लहर अपने हाथों से बनाई जब भी शुक्र किया। 157 बरस के बूढ़े बाप ने 18 साल के कड़ियल जवान का लाशा तनहा उठाया जब भी हुसैन ने वाकई शुक्र अदा किया। बलाओं और मुसीबतों पर सब्र करने का मलका हुसैन दुनिया के हवाले कर रहे हैं। कोई कितना भी मुसीबत का मारा हो, क्या करबला जैसी मुसीबत आ सकती है? आप अंदाजा करें, अभी सोसखानी में अम्मे मोहतरम ने शहजादी सकीना का मरसिया पढ़ा, अल्लाह आपके बच्चियों को सलामत रखे। मैं भी उसी जाविये से मसाइब का एक फकरा आपके हवाले करके मजलिस को तमाम कर दूंगा। जब मैं इब्तदाई मंजिल में खिताबत की था तो मेरे एक बुजुर्ग ने बात कही थी, एक फकरा कहा था मेरे अपने बुजुर्ग ने कि कैसर अब्बास कभी मजमे के लिए मजलिस न पढ़ना, मसाइब ये सोच के पढ़ना कि जिस जहरा ने हुसैन को चक्कियां चला के पाला है वो जहरा मजलिस में आई है, ये सोच के पढ़ना कि जिस जैनब ने करबला के मख्तल में पीले जैनबिया से अपने जिद होते हुए भाई को देखा है वो जैनब मजलिस हुसैन में आई है। ए अज़ादारो, हुसैन सब्र की किस मंजिलों से करबला में गुजरे हैं, कैसे इन मुसीबतों पे सब्र किया। मैं छोटा सा मंजर आपके हवाले करूं तो जब हुसैन रुख्सते आखिर के लिए खैमे में आए, आप अंदाजा करें करबला सुनते रहते हैं, करबला आप समझते भी रहते हैं, मगर मैं जाविया जरा सा बदल रहा हूँ। कौन आया है? फातिमा का गरीब लाल खेमे में आया है, आखिरी रुख्सत के लिए आया है, इसके बाद हुसैन खेमे में ना आएंगे। ए अज़ादारो, यही वजह है कि बीबियों ने हलका बना लिया है, बीबियों ने गुजारिश की है आका हुसैन से, ए आका हम सब बना के खड़े हो जाते हैं, आप उस सब के दरमियान से निकल जाइए। अल्लहरे ज़ैनब उम्मे कुलसूम और रबाब और रुकैया की मोहब्बत जो खैमे के अंदर देखने को नजर आई, आप एहसास करेंगे तो इंशाअल्लाह हक के गिरिया अदा हो जाएगा। ए अज़ादारो, मगर मक्तल ने कोई ऐसा फिकरा नहीं लिखा कि अगर बीबियां खैमे के अंदर थी और हुसैन रुख्सत आखिर के लिए खैमे में आए तो हुसैन के सीने पर सोने वाली सकीना हुसैन के पहलू में खड़ी रही हो, किसी बीबी के पहलू में खड़ी रही हो। नहीं अज़ादारो, बच्ची ने देखा मेरा बाबा आखिरी रुख्सत के लिए आया है, ए अरबाबे सास सकीना समझ गई अब मेरा बाबा वापस नहीं आएगा। सकीना पुकारे तो किसे पुकारे, अली अकबर करबला के मख्तल में अबदी नींद सो चुके हैं, चचा तराई पर बाजू कटा कर अबदी नींद सो गया। ए अल्लाह दारो, यही फिक्र है जो पूरे मसाइब की बुनियाद है।
बच्ची ने दाहिनी तरफ देखा, बाई तरफ देखा, कुछ समझ में ना आया तो बच्ची दरे खैमा पर आकर मक्तल की तरफ देखने लगी। अब भी कुछ समझ में ना आया, सामने बाबा की सवारी नजर आ गई, आखिरी उम्मीद को कलेजे से बच्ची ने लगाया और जाके जुलजना के कदमों में बाहों को डाल दिया। जज़ाक अल्लाह, खुदा इन आवाज़ों पे रहमत नाज़िल फरमा। बस मजलिस खत्म हो गई। ए अज़ादारो, वक्त मुईजना पर मैंने अपनी गुफ्तगू को तमाम कर दिया। बच्ची आकर ज़ाहिर के अस्बे बावफा या हुसैन की सवारी के सुमो से लिपट गई। ए मेरे बाबा के घोड़े, मेरे बाबा को मख्तल में न ले जा, मेरा बाबा मख्तल में न जाने पाए। लेकिन सुबह से मैं देख रही हूँ जो करबला के मख्तल में गया है वो वापस नहीं आया है। आप अंदाजा करें, हुसैन ने भी ज़ैनब से ये नहीं पूछा, बहन मेरी बच्ची कहाँ? ये ज़ैनब मेरे सीने पे सोने वाली सकीना कहाँ है? हुसैन खैमे से बाहर आए, बहन ने भाई को सवार किया। कैसे सवार किया आप बराबर सुना करते हैं। हुसैन जब के चले बादे दोपहर रन को, न था कोई के जो था मेरे काबे तौसन को। हुसैन चुपके खड़े थे झुकाए गर्दन को, सकीना छार रही थी कबा के दावन को। न आस रहा था कोई शाहे करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اللَّهُمَّ بِحَقِّ زَهْرَابِهَا وَبَالِهَا وَبَنِيهَا परवरदगार तुझे वास्ता है मोहम्मद मुस्तफ़ा, उनकी ज़ुर्रियत तौहिरा कह में आमाल सालेहा की दौलत से मालामाल। हमारे दरमियान जो मकरूज हैं उनके कर्ज को पूरा करते, जो बीमार होने शिफाए कामिल व आजिल इनायत फरमा। हमारी कौम के बच्चे जो तालीम हासिल कर रहे हैं उनको उनके मकासिद में कामयाब करते हैं। परवरदगार जो बेरोज़गार हैं उन्हें साहिब रोज़गार, जो बार रोजगार है उनकी रोजी में बरकत इनायत फरमा। जो घर बेचिराग है उन्हें साहिब औलाद कर। ये मेरे करीम मालिक, जमाना और हालात दोनों बहुत खराब हैं, हम तेरी कजा और कदर यानी मौत से हमा वक्त तैयार हैं, मगर जो फैली हुई बीमारी है इसमें किसी मुहिब अहले बैत की मौत न होने पाए। ये मेरे करीम मालिक, इन दुआओं में सबसे अहम और आखिरी दुआ तुझे वास्ता है अली अकबर की जवानी का, तुझे वास्ता है गाजी अब्बास के कटे हुए बाजुओं का, तुझे वास्ता है गुलूए नाज़नीन अली असगर का, तुझे वास्ता है जनाब कासिम के पामाल बदन का, तुझे वास्ता है शहजादियों की छिनी हुई चादरों का, तुझे वास्ता है बीबी सकीना के उस नील गो रुखसार का, जिस रुखसार की रंगत शिमर के तमाचों से उस दौर के जोग्राफियाई एतबार से 380 किलोमीटर रोजाना शहजादी के रुखसार की रंगत बदलती रही। हमारे नामे आमाल में कुछ नहीं, यही मसाइब है, यही मजलिसें हैं, यही जिक्र गरीब लहरा है, इसी को हमारी नजात का यकीनी जरिया करार। हमारा इमाम पर्दे गैब है,
اپنے اذن کے ذریعے ہمارے امام کے ظہور میں تاجیل عنایت فرما، ہمیں اس لائق بنا دے کہ وقت ظہور اپنے امام کے سامنے حاضر ہو سکیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ مذکورہ نام اور جملہ